दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ गले की खराश, दर्द, कफ, सर्दी जुकाम व बंद नाक को ठीक करने का घरेलू और आसान उपाय। दोस्तों सर्दियों के इस बदलते मौसम में इम्यूनिटी सिस्टम कमजोर होने लगता है, जिससे कोई भी व्यक्ति आसानी से बीमारियों की चपेट में आ जाता है। आजकल हर कोई सर्दी, खांसी, जुकाम, गले की खराश, बंद नाक, नाक का बहना, गले में दर्द, टॉन्सिल, सर दर्द जैसी समस्याओं से बहुत ज्यादा पीड़ित हैं। दोस्तों अगर आपको दवाइयां लेने के बाद भी कोई फायदा नहीं हो रहा तो आपको आयुर्वेदिक उपचार की जरूरत है। तो बिना किसी देरी के जानते हैं इन सभी समस्याओं को ठीक करने का घरेलू उपाय। इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है 1 गिलास ताजा पानी। अब आपने इसमें मिलानी है 7 या 8 काली मिर्च। काली मिर्च हमारी सर्दी या जुकाम जैसी समस्याओं को ठीक करने में रामबाण का काम करती है। इसके बाद हमें लेनी है 2 लौंग और यह भी हमें इसमें मिला लेनी है। फिर आपने लेना है 1/4 चम्मच सौंठ पाउडर यानी अदरक का पाउडर और यह भी हमें इसमें मिला लेना है। आपको यह पाउडर किसी भी पंसारी की दुकान से आसानी से मिल जाएगा। आप इस सौंठ पाउडर को अपने घर पर भी बना सकते हैं। इसके लिए आपने लेना है थोड़ा सा अदरक, फिर आपने इसे सुखा लेना है। सुखा लेने के बाद आपने इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। आपका ये सौंठ पाउडर तैयार हो जाएगा। सौंठ पाउडर मिलाने के बाद आपने इसमें मिलाना है 4 से 5 तुलसी के पत्ते और अंत में आपने इसमें मिलाना है थोड़ा सा गुड़, लगभग इतना। अब आपने इस पानी को अच्छे से गर्म करके पका लेना है। आपने इसे तब तक पकाना है जब तक कि यह 1 गिलास पानी आधा नहीं रह जाता। इसे अच्छे से पक जाने के बाद आपने इसे छान लेना है। छानने के बाद आपका ये नुस्खा तैयार है। दोस्तों अब जानते हैं कि हमें इसे लेना कैसे है। जब भी आपको गले की खराश, दर्द, कफ व सर्दी जुकाम जैसी समस्याएं होती हैं तब आपने मेरे बताए अनुसार इसे बनाना है और इसका सुबह और शाम दोनों टाइम सेवन करना है। कुछ दिनों तक लगातार ऐसा करने से आपकी यह समस्या जड़ से खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी कैसी लगी प्लीज हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नई वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।